अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सलीम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सलीम इलेक्ट्रिक डाय। दोस्तों, ये एक टाइमर है, ये ख़राब हो चुका है, वॉशिंग मशीन का टाइमर है। आज हम इसके बारे में आपको ये दिखाएंगे। दोस्तों, पहले आपको इसको फिट करना पड़ेगा। फिट करके अब इसकी तारें देख रहे हो, एक साइड जो है वो न्यूट्रल की है और एक साइड जो है वो फेस की है। ये हमारा न्यूट्रल है भी, टू वे का, टू वे की मेन तार है, टू वे बटन की मेन तार है। ये देखें, ये मेन न्यूट्रल जाएगा। ये तार हमारी 92 में जाएगी। यहाँ पे एक चक्कर आएगा और ये टू वे की है। ये लाल तार आपको याद रहे कि ये टू वे की है, ये टू वे साइड पे लगेगी। दोस्तों, एक तार मेन और एक वन वे और एक टू वे। ये हमारे कैपेसिटर की तार है, ये डायरेक्ट कैपेसिटर के पास जाएगी। नीचे ये कैपेसिटर तक जाएगी। अब ये भी कैपेसिटर में लगेगी। ये टू वे की है। ये तार भी कनेक्ट, याद रखें, एक टाइमर की मेन जाती है और एक टू वे से जो मेन निकलती है वो जाती है। ये हमारा टाइमर का न्यूट्रल है, काली तार का न्यूट्रल। ये हमने मेन लगाना है न्यूट्रल। और हमारे पास शायद एक तार रह गई, वो घंटी की है, जो बेल है ना उसकी है। ये देखें, ये न्यूट्रल है मेन, ये कैपेसिटर की है, ये टू वे की, ये घंटी की है और ये टू वे की मेन है न्यूट्रल। और ये टू वे की और वन वे की, लाल तार वन वे की है। अब हम इसको चेक करेंगे चलाकर। ये टाइमर है और ये टू वे है। ये बल्ब आपके सामने जल रहा है। ये वॉशिंग मशीन अब टू वे ये देखा आपने, ये बंद हो गया बल्ब। अब ये देखो, ये चल गया बल्ब। अब हम इसका ज़ोर चेक करेंगे, आपको चेक कराएंगे। ये देखें, ये चल रही है। ये टू वे भी करती है और वन वे भी। अब ये दूसरी तरफ चल रही है।
और उसमें जोर भी अच्छा खासा है, बहुत सही चल रही है। तो दोस्तों हमारी वीडियो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।